मेडिसिन ना विष नारकोटिक्स हाथ में धरा पड़ी निशा रूपे व्यवहृत होता चोरा मेडिसिन दिल्ली भाया भुवनेश्वर दे बांग्लादेश को निशा व्यवहृत होता कफ सिरप मेडिसिन जबत होती कोरियर संस्था उपरे चढ़ाऊ कर विपुल परिमाण कफ सिरप मेडिसिन जबत होती ए कारबार पछरे अंतरराज्य रैकेटर हाथ थिबा अनुमान करा जाउछि। कफ सिरप ना निशा बोतल देखंतु ए कफ सिरप मेडिसिन बोतल को ए कफ सिरप मेडिसिन रो बिक्री उपरे रखिछि कटकणा बिना डाक्टर प्रेस्क्रिप्शन रे कहा को बिक्री करबा अनुचित मात्र यहा को निशा पई बहुल व्यवहार करा जाउछि। निशा पई बहु मात्रा रे व्यवहार होतबा 2100 कफ सिरप मेडिसिन को नार्कोटिक्स विभाग जब्त करिछि। भुवनेश्वर बुद्धेश्वरी कॉलोनी रे एक कोरियर संस्था उपरे चढ़ऊ करी ए सब कफ सिरप को जब्त करा जाइछि। एथिसह 3 जन को अटक रखा जाइछि। सूचना अनुसार गोटे बोतल रो दाम 127 टंका होता बेले कोलकाता रे यहा को चोरारे 250 और बांग्लादेश रे 450 टंका रे बिक्री करा जाउछि। या पुणे नुआ दिल्ली रु भाया भुवनेश्वर दे कोलकाता और परे बांग्लादेश को चोरा चालान होतबा जना पड़छि। तो हम लोगों को भुवनेश्वर बेस्ड एक बड़े नेटवर्क का पता चला जो रेगुलर कफ सिरप्स का स्मगलिंग फ्रॉम भुवनेश्वर टू कलकत्ता ऑनवर्ड्स कर रहा है। ये बेसिकली अपना कफ सिरप बॉर्डर की स्टेट लाइक सबसे ज़्यादा छत्तीसगढ़ से काफ़ी माल आ रहा था। हम लोगों को ये रिसेंट सीजर जो हमने पकड़ा इसमें दिल्ली से कफ सिरप्स आ रही थी। दिल्ली से बाया ट्रेन यहाँ आई और ये यहाँ से बाया बस अभी तक जो हमको इन्वेस्टिगेशन है बाया बस यहाँ से कलकत्ता जाता और ऑनवर्ड्स ये बांग्लादेश चला जाता। या पछरे को अंतरराज्य रैकेट काम करथवा संदेह करा जाउछि। या पछरे काम करथवा मास्टरमाइंड को खोजुछि नार्कोटिक्स विभाग। अगस्त 29 तारिख रे संबलपुर 5000 बोतल कोरेक्स मेडिसिन जबत होइतला। राजधानी रे कफ सिरप मेडिसिन को निशा रूपे व्यवहार करा जाउतबा घटना बढ़ी चलथिबारु पुलिस कमिश्नर ए नै कार्यानुष्ठान नियाजो बोली कहिथि। मोर जानिबारे एटा जो बेसी असुविधा अछि सेटा होछि अपना नॉर्थ ईस्ट राज्य रे जो डाटा भी हमें देखुछु सेतरे और विभिन्न समय ह्यूज सीज रही ये औषधरा नॉर्थ ईस्ट डिफरेंट स्टेट्स रे एतरे जो अपन ड्रग कंट्रोलर ता संस्था रही सेवनारा जो इट्स ए ड्रग इट्स ए प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन तो सेवनारा बेसी रोल एतरे रोच जबत होइतबा ए कफ सिरप मेडिसिन किए पठाइतला कोलकाता रो कहा पाखो को जाउतला कहा माध्यम रे या देश बाहर को जाइथांता तार खोलताड़ करुछि नार्कोटिक्स विभाग। भुवनेश्वर कैमरामैन विश्वजीत सहित आलोक महांती ओटीवी।